एवरीवन, माई सेल्फ डॉक्टर सूर्य प्रताप सिंह। तो आज हम लोग कोशिश करेंगे जो CBS का मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट है ऑस्कल्टेशन के जो हर्ट साउंड्स हैं, जो नॉर्मल हर्ट साउंड है, जो एबनॉर्मल हर्ट साउंड है, उनके बारे में जानेंगे आज। एज अंडर ग्रेजुएट मेरा कोशिश ये रहेगा कि हम लोग थ्योरी और जो प्रैक्टिकल पॉइंट्स हैं दोनों को कंबाइन किया जाए। ठीक, तो जो हमारे हर्ट साउंड है बेसिकली S1, S2, S3, S4 और मरमर, अंडर ग्रेजुएट लेवल पे हम लोग को इसके बारे में पता होना चाहिए और एटलीस्ट हमें इतना पता होना चाहिए कि जो हमारा नॉर्मल साउंड कौन सा है और एबनॉर्मल साउंड कौन सा है। तो पहले मैं जो आपको साउंड सुनाने जा रहा हूँ इसे ध्यान से सुनिए। इसके बाद इस साउंड को आप डिफ्रेंशिएट करिए दूसरे साउंड से जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो एज MBBS ग्रेजुएट हम लोग को इतना पता होना चाहिए इन दोनों में साउंड को डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ठीक है, कि पैथोलॉजी है कि नहीं, वो कौन सी पैथोलॉजी है वो हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन एटलीस्ट हमें इस लेवल पे इतना पता होना चाहिए क्या दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो जो पहला साउंड मैंने आपको सुनाया वो नॉर्मल हर्ट साउंड था और जो मैंने सेकंड हर्ट साउंड सुनाया आपको इतना ज़रूर आइडिया लगा होगा कि ये नॉर्मल साउंड तो है, ठीक, लेकिन कैसा साउंड है, कौन सा मरमर है, वो हमको आइडिया नहीं लग पाएगा, लेकिन लास्ट तक पहुँचते पहुँचते आपको आइडिया लग जाएगा कि वो मरमर है, ठीक, और कौन सा मरमर है। ठीक, तो जो हर्ट साउंड है हमारे बेसिकली उनको हम लोग दो पार्ट में बांट सकते हैं, जितने भी हर्ट साउंड्स हैं, कि वो एक या तो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है हमारे या कि लो फ्रीक्वेंसी साउंड है हमारे। ठीक, अगर हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है हमारे तो हमारा क्या होगा सॉफ्ट म्यूजिकल होगा, ठीक, और जो लो फ्रीक्वेंसी साउंड होगा वो रफ और थर्ड लाइक होगा। सिंपल, आप फिजिक्स में पढ़ते आ रहे हैं हम लोग प्रिपरेशन फेज से कि जो फीमेल्स की वॉइस होती है क्या होती है, सॉफ्ट और म्यूजिकल होती है, यानी वो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स होती हैं। जो मेल साउंड होते हैं वो रफ रम्बलिंग लाइक होते हैं, तो लो फ्रीक्वेंसी साउंड होते हैं। ठीक है, तो बेसिकली जितने भी इसका हमारा प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है उनको हम किससे सुनेंगे, डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप से, जो लार्ज वाला पार्ट है उससे सुनते हैं। और जो हमारा लो फ्रीक्वेंसी साउंड है जो कि कम होते हैं कार्डियो में, जो कम सुनने को हमको मिलते हैं, वो किससे सुनते हैं हम लोग, बेल ऑफ द डायफ्राम से सुनते हैं। ठीक है, बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। ठीक, अब हम देखिए फ्रीक्वेंसी साउंड है वो हमारे चुनिंदे हैं। जो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है, जो मोस्ट हम लोग साउंड सुनते हैं कार्डियो में, वो हमारे हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स ही होते हैं। तो हमको सबसे इजी तरीका ये होता है, ज़्यादा देर हम याद करें कि हाई फ्रीक्वेंसी साउंड कौन सा है, लो फ्रीक्वेंसी साउंड कौन सा है, हम लोग सिंपल ये याद रख लें कि लो फ्रीक्वेंसी साउंड कौन सा है। अगर लो फ्रीक्वेंसी साउंड याद हो गया तो जितने भी बचे हैं तो हम लोग हाई फ्रीक्वेंसी साउंड बोल देंगे। हम लोग किससे सुनेंगे, डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप से ही सुनेंगे वो सब साउंड। ठीक है, तो जो हमारे लो फ्रीक्वेंसी साउंड है वो S3 है, S4 है और MS है, TS है। तो आप ये बस चार चीज़ याद रख लीजिए, ठीक, S3, S4, MS, TS। ठीक, बेसिक जो हमको आइडिया होगा कि S1 किससे सुनाई देता है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोजर से सुनाई देता है। S2 क्यों सुनाई देता है, हमारा एरोटिक वाल्व और हमारा पल्मोनरी वाल्व होता है उनके क्लोजर के सुनाई देता है। तो एग्जामिनर हमसे पूछना चाहता है वो किस केस में हमारे जो साउंड्स होते हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं, S1, S2, किस केस में हमारा साउंड जो होते हैं वो लाउड हो जाते हैं, S1, S2। ठीक है, तो देखिए कॉन्सेप्ट तो हम लोग बनाएंगे, लेकिन आप एक बेसिक याद रख लीजिए हमेशा, RS। जहाँ भी रिगर्जिटेशन है मोस्टली वहाँ पे हमको कैसा सुनाई देगा, सॉफ्ट साउंड सुनाई देगा। तो जहाँ रिगर्जिटेशन है हमारा, ठीक, वहाँ पे हमारा कैसा सुनाई देगा, सॉफ्ट साउंड सुनाई देगा। ठीक है, तो जहाँ भी स्टेनोसिस होगी वहाँ लाउड साउंड सुनाई देगी। एक्सेप्शनल्स होते हैं, लेकिन जो आपका मोटा मोटा हमको इतना बेसिक आइडिया तो होना चाहिए कि जहाँ रिगर्जिटेशन है वहाँ सॉफ्ट साउंड सुनाई देगा। ठीक है, अच्छा, जहाँ कैल्सिफाइड होंगे तो जहाँ हमारा वाल्व भी कैल्सिफाइड हो जाएगा, जहाँ वाल्व कैल्सिफाइड हो जाएगा क्या होगा, ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा। अच्छा, ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा अगर वाल्व का हमारे, तो सिंपल सी बात है, अगर मूवमेंट नहीं हो रहा है हमारे वाल्व का तो साउंड क्या सुनाई देगा, सॉफ्ट सुनाई देगा। आप सिंपल एक दरवाजे से समझिए, एक दरवाज़ा जो हमारा होता है, ठीक है, तो जितनी दूर से वो जाता है, जितना मोबाइल होता है, जितनी फ्रीली मोबाइल होता है, वो उतनी तेज़ से वो क्या होता है, टकराता है, नॉक करता है। ठीक, और जो दरवाज़ा आपका एक तरह से कहेंगे जंग लगा हो या जाम हो, ठीक है,
उसका क्या होगा, वो सॉफ्टली जाएगा, उतना तेज़ी से नहीं जाएगा, उतना तेज साउंड भी नहीं करेगा। सेम वही चीज़ है आपके वॉल्व के साथ, हर्ट वॉल्व के साथ। वो अगर कैल्सिफाइड होगा तो वहाँ पे कैसी साउंड आएगी, सॉफ्ट साउंड आएगी। अच्छा, अगर जो डीजनरेटिव साउंड्स होते हैं, जो हमारे जो वॉल्व डीजनरेट करने की वजह से आते हैं, वो कैसे सुनाई देगा, वो भी हमारा सॉफ्ट सुनाई देगा, क्योंकि वो डीजनरेट कर गया है। ठीक, तो उसमें उतनी ताकत ही नहीं है कि उतना वो मायोकार्डियम का जो मसल्स है उतने हमारे स्ट्रॉन्ग नहीं है कि वो काफ़ी तेज़ी से उसको साउंड प्रोड्यूस कर सकें, वो काफ़ी धीरे क्लोज होंगे तो भी सॉफ्ट साउंड सुनाई देगा। ठीक, तो आपको बेसिकली एक चीज़ याद रखनी है कि RS यानी जहाँ रिगर्जिटेशन है वहाँ सॉफ्ट साउंड सुनेगा, और बाकी तो आप कैल्सिफाइड होगा तो सॉफ्ट सुनाई देगा ही, आपको तो कॉमन चीज अंडरस्टैंडिंग है। जहाँ डिजनरेटिव होगा वहाँ भी सॉफ्ट सुनाई देगा। ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग हर्ट साउंड पे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग S1 हर्ट साउंड की। ठीक है, तो हमको पता है कि S1 हर्ट साउंड किसकी वजह से होता है, AV वाल्व के क्लोजर की वजह से होता है। ठीक है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोजर की वजह से होता है हमारा। ठीक, तो अगर एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोजर से हमारा S1 साउंड सुनाई देता है, तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व में हमारे दो पार्ट आ जाएंगे आपका। एक तो आ जाएगा हमारा ट्राइकस्पिड वाल्व और दूसरी तरफ आ जाएगा हमारा मिट्रल वाल्व। ठीक है, तो हमको पता है कि जो मिट्रल वाल्व होगा ना, वो थोड़ी सी जल्दी लेफ्ट साइड में वैसे भी हल्का फुल्का लोड क्या होता है, ज़्यादा होता है हार्ट में, तो मिट्रल वाल्व जो होगा वो 20 मिलीसेकंड पहले क्लोज होता है। 20 मिलीसेकंड हमारा पूरा कार्डियक साइकिल ही होता है हमारा 0.8 सेकंड के लिए। यानी जो मिट्रल वाल्व है हमारा वो कितने आपका 20 मिलीसेकंड पहले क्लोज हो जाता है ट्राइकस्पिड से। उसको हम लोग जब क्लिनिकली साउंड सुनते हैं हार्ट का, तो उस समय हम लोग डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं। ठीक है, अच्छा, अब यहीं पे हमारी एबनॉर्मलिटी आनी चालू होती है। ठीक, वेरिएबल S1 हो सकता है। यानी वेरिएबल S1 का मतलब क्या हुआ, आपने सुना, ठीक है, पहली बार S1 सुना, फिर कुछ टाइम स्टेट आप लगाए रहे, तो अगली बार जो है आपको S1 साउंड सुनाई दे रहा है, उसकी मतलब जो काफ़ी पहले आ जा रहा है, फिर काफ़ी टाइम गया बाद आ रहा है, फिर क्या हो रहा है कि उसकी इंटेंसिटी अगली बार बढ़ जा रही है, फिर अगली बार उसकी इंटेंसिटी कम हो जा रही है, ऐसे साउंड्स आ रहा है। यानी फ्रीक्वेंसी और उसकी इंटेंसिटी जो S1 साउंड की आ रही है वो बदली हुई आ रही है। और एट्रियल फिब्रिलेशन में वन ऑफ द मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक है, क्योंकि आप देखिए, आप बेड साइड अगर पेशेंट के हैं, अगर पेशेंट एट्रियल फिब्रिलेशन में जा रहा है, तो उस समय आप ECG लगाएं, सबसे पहले क्या करेंगे, आप स्टेट लगाएंगे। ठीक, तो आपको वो इरेगुलरिटी मिल जाएगी, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी आपका S1 का मिल जाएगा, तो उससे आप AFib का वन ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक कर सकते हैं, पता कर सकते हैं कि हाँ पेशेंट AFib में जा रहा है, वो ECG से हम कन्फर्म। वाइड स्प्लिट ऑफ S1 का। ठीक, तो जो हमारा S1 हर्ट साउंड है वो दो चीज़ों की वजह से। ठीक है, ये हो गया हमारा हर्ट, ठीक है, ये हो गया हमारा राइट और ये हो गया हमारा लेफ्ट पार्ट। राइट साइड में हमारा कौन सा वाल्व है आपका, ट्राइकस्पिड वाल्व है। ठीक है, और लेफ्ट साइड में हमारा कौन सा वाल्व है, मिट्रल वाल्व है। ठीक है, तो अगर हमको ये बात पता है कि जो मिट्रल वाल्व है वो 20 मिलीसेकंड, लेस देन 20 मिलीसेकंड से भी पहले ट्राइकस्पिड वाल्व से पहले क्लोज होती है। ठीक है, हल्का सा, जिसको हम क्लिनिकली डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। अच्छा, अगर ये जो अंतर है दोनों के कॉन्टैक्ट होने का ज़्यादा बढ़ जाए, इसी को कहते हैं हम लोग वाइड स्प्लिट। यानी अगर 20 मिलीसेकंड से ज़्यादा हो जाए और जिसको हम लोग क्लिनिकली डिफ्रेंशिएट कर पाए। अच्छा, अगर वाइड स्प्लिट हो रहा है हमारा साउंड, ठीक है, तो इसका मतलब ये है, कहीं भी देखिए S1 की बात नहीं कर रहा हूँ, S2 में भी अभी हम लोग आएंगे तो भी हम लोग पढ़ेंगे। अगर कहीं का साउंड अगर वाइड स्प्लिट कर रहा है, यानी सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है कि अगर हमारी ये हार्ट है, ठीक है, ठीक, तो दो कंडीशन आप सिंपल समझ लिए, हर जगह आप उसको एग्जाम्पल को रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप आसानी से अपना अंडरस्टैंडिंग बना लेंगे। एक पॉइंट है एक टॉपिक का और एक पॉइंट है हमारा बंडल ब्लॉक का। ठीक, तो अगर हमारा लेफ्ट साइड का, अगर मान लीजिए अगर हमारा कोई लेफ्ट साइड का वेंट्रिकुलर एक्टोपिक हो गई, यानी जो नॉर्मल हमारा पाथवे है कि SA नोड से सिग्नल आया, वो AB नोड पे गया, AB नोड से बंडल ऑफ हिस पे गया, ठीक, फिर वो वेंट्रिकुलर कॉन्टैक्ट किया। ठीक है, लेकिन कुछ
सेल अपने आप में मान लीजिए एक्साइटेबिलिटी में आ गए, ठीक है, और कुछ एक्साइटेबिलिटी में आके खुद ही अपना एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर दिए। उस कंडीशन में हमारा क्या होगा कि जो हमारा उस साइड का पार्ट, या राइट का हो या लेफ्ट का हो, उस साइड की जो हमारी वॉल्व होगी वो क्या होगी, जल्दी क्लोज हो गई, क्योंकि वो नज़दीक में है और जल्दी एक्शन पोटेंशियल वहाँ पहुँच जा रहा है, ठीक है। तो कहीं की भी जिस साइड की एक्टोपिक होगी, जिस साइड की भी, लेफ्ट की हो या राइट की हो, जिस साइड की भी हमारी एक्टोपिक होगी वो क्या होगा, उस साइड का वाल्व क्या होगा हमारा, जल्दी क्लोज होगा, ठीक है। अच्छा, तो अगर हमारा ये माने कि अगर हमारा लेफ्ट साइड का एक्टोपिक हो गया, ठीक है, यानी अगर हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल का एक्टोपिक हो गया, तो हमारा सिंपल सी बात क्या होगा कि लेफ्ट साइड वाली वाल्व हमारी जल्दी क्लोज होगी। लेफ्ट साइड वाली मतलब मिट्रल वाल्व हमारी जल्दी क्लोज होगी, यानी हमको अर्ली क्या मिलेगा, हमको सुनाई देगा अर्ली M1, और मान लीजिए T1 तो अपने आप पे सुनाई देगी, लेकिन क्या हुआ, दोनों के साउंड के बीच में क्या हो गया, स्प्लिट आ गया, यानी अर्ली M1 हो गई, T1 तो अपने ही टाइम पे आया, तो दोनों के बीच में गैप आ गया, उसको कहते हैं वाइड स्प्लिट। अच्छा, दूसरा चीज़ ये हो सकता है, हमारा SJ नोड से AB नोड पे आया फाइबर, और वहाँ से 2 पार्ट में डिवाइड हो गया बंडल ऑफ फिश के थ्रू। अच्छा, अगर इस साइड का मान लीजिए हमारा बंडल ब्लॉकेज हो गया, हमारा किसी साइड का, मान लीजिए इसी साइड का हमारा लेफ्ट साइड का बंडल ब्लॉकेज आ गया, अगर लेफ्ट साइड का हमारा बंडल ब्लॉकेज आ गया, तो उस साइड की जो हमारी वॉल्व है वो क्या होगी, लेट क्लोज होगी। यानी अगर हमारा लेफ्ट साइड का ही बंडल ब्लॉकेज हो गया, ठीक है, उस कंडीशन में हमारा क्या होगा, मिट्रल वाल्व लेट क्लोज होगी, ठीक, मिट्रल वाल्व हमारी लेट क्लोज होगी। उस कंडीशन में भी हमको क्या सुनाई देगा, दोनों साउंड वाइड स्प्लिट हो गए रहेंगे। तो ये आपको मोटा मोटा कॉन्सेप्ट बना लेना है, और आप इससे आसानी से एग्जांपल दे देंगे कि किस कंडीशन में हमारा वाइड स्प्लिट होगा, किस साइड कौन हमको अर्ली सुनाई देगा, अर्ली मिट्रल सुनाई देगा कि अर्ली हमारा ट्राइकस्पिड वाली साउंड सुनाई देगी, ठीक है। तो इतना बेसिक कॉन्सेप्ट है आपका, ठीक। तो अब आ जाते हैं अपने इस वाले कॉन्सेप्ट पे, जो वाइड स्प्लिट हो रहा था। अर्ली M1 क्या होगा हमारा, आपने बताया हम आपको कि एक टॉपिक लेफ्ट वेंट्रिकुलर अगर आएगा तो उस साइड का मिट्रल वाल्व क्या होगा, जल्दी क्लोज हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही अगर लेट T1 हो गया, यानी अगर उस साइड का बंडल ब्रांच ब्लॉक होगा तो लेट क्लोज होगा। तो अगर हमारा राइट साइड का बंडल ब्रांच ब्लॉकेज हो गया तो ये वाला वाल्व हमारा लेट क्लोज होगा, ठीक है, ट्राइकस्पिड, तो उसकी वजह से भी वाइड स्प्लिट हुई थी, यानी राइट ब्रांच बंडल ब्लॉक की वजह से भी, ठीक है। बाकी मैकेनिकल भी हो सकता है, अगर ट्राइकस्पिड का स्टेनोसिस है, आप खुद सोचिए, अगर ट्राइकस्पिड जिस वाल्व का स्टेनोसिस होगा उस साइड को क्लोज होने में तो टाइम लगेगा ना, क्योंकि वहाँ से फ्लो तो बहुत धीरे धीरे हो रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा, स्टेनोस्ड वाल्व है तो उसमें भी लेट होगा, ये मैकेनिकल कॉज हो गया। अच्छा, अब आ जाते हैं रिवर्स स्प्लिट पे। रिवर्स स्प्लिट का मतलब ये है, ये तो हमारा चीज़ नॉर्मल था, केवल ये था कि हमारा क्या था, डिले था, दोनों के बीच में गैप ज़्यादा था, लेकिन ये थी कि मिट्रल वाल्व हमारा जल्दी ही क्लोज हो रहा था रेदर देन ट्राइकस्पिड वाल्व जो लेट क्लोज हो रहा था। रिवर्स स्प्लिट का मतलब ये हुआ कि जो हमारी मिट्रल वाल्व जल्द क्लोज हो रही थी और ट्राइकस्पिड वाल्व लेट क्लोज हो रही थी, ऐसा ना हो के हमारा ट्राइकस्पिड वाल्व जो है वो जल्दी क्लोज हो गया और यह मिट्रल वाल्व होगा वो लेट क्लोज हो गया। स्प्लिट दोनों के केस में है, स्प्लिट हमारा दोनों के केस में है, लेकिन हमारा जो नॉर्मल फिजियोलॉजिकल ये है कि हमारा मिट्रल वाल्व जल्दी क्लोज होगा और ट्राइकस्पिड वाल्व लेट क्लोज होगा। लेकिन इसका अगर रिवर्स हो जा रहा है, अगर ट्राइकस्पिड वाल्व हमारा पहले क्लोज हो रहा है, ठीक, तो उसको कहते हैं रिवर्स स्प्लिट। सेम सब एग्जाम्पल सेम है आपके, राइट साइड का एक्टोपिक हो गया, राइट साइड की पेसिंग हो गई, ठीक, या लेफ्ट ब्रांच बंडल ब्लॉक हो गया और उस साइड का स्टेनोसिस हो गया, जैसा मैंने अर्ली एग्जाम्पल्स में आपको बताया, ठीक। तो इस केस में आपका ये चीज़ें मिलती हैं हमको। अच्छा, अब आ जाते हैं आपका यस टू साउंड्स पे, ठीक है। जो यस टू हर्ट साउंड है हमारा, ठीक है, अब आप पहले स्प्लिट ऑफ द फर्स्ट हर्ट साउंड सुनिए, आप ध्यान से जब सुनेंगे S1 S2, पहले इसको डिफ्रेंशिएट किए, फिर जब आप ध्यान से सुनेंगे तो S1 में 2 पार्ट आपको सुनाई देगा, ठीक है। अब इसको पहले आप सुन, आ जाते हैं हम लोग सेकेंड हर्ट साउंड पे, ठीक है। अब देखिए, सेकेंड हर्ट और साउंड पे आने से पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट आप जो हम लोग वाल्वुलर पैथोलॉजी पढ़ते हैं उसमें समझ लीजिए, रिगर्जिटेशन होने का चांस किस में होगा और स्टेनोसिस होने में किस में चांस होगा। अब एक सिंपल कॉन्सेप्ट लेते हैं, एक कार्ड लेते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग उसको
एक इसमें स्क्वायर शेप का काट देते हैं पार्ट, ठीक, एक प्लस साइन में काट देते हैं उस पार्ट को, और एक लेते हैं जिसमें एक सिंगल लाइन खींचते हैं, ठीक है, काटते हैं। तो किस में फ्लो ज़्यादा होगा, कार्ड के थ्रू, ठीक। यानी जितना ज़्यादा अगर हमारा उसको पार्ट में डिवाइडेड होगा वो हमारा कार्ड, उतना ज़्यादा फ्लो होगा। यानी एक छलनी जो है उसमें जितने ज़्यादा आपके क्या होंगे, होल्स होंगे, उतना ज़्यादा क्या होगा, उतना ज़्यादा रिगर्जिटेशन के चांसेस बढ़ेंगे, ठीक है। सेम वही चीज़ है कि जितने ज़्यादा कस्प होंगे, यानी जितने भी वॉल्व्स होते हैं, ट्राई कस्पिड हुआ, यानी 3 कस्प हुआ, बाई कस्पिड यानी 2 कस्प होंगे उसमें, तो जितने कस्प होंगे यानी उतने पार्ट हैं वॉल्व के, तो जितने ज़्यादा पार्ट होंगे उतने ज़्यादा रिगर्जिटेशन के चांसेस बनेंगे, ठीक है। और जितना कम होगा उतने ज़्यादा स्टेनोसिस के। जैसे स्टेनोसिस का मतलब क्या हुआ कि वार लेवल डाउन हो जाएगा। अगर इसको सोचिए, आपको सोचिए, अगर इस वॉल्व के थ्रू जाना हो और इस वॉल्व के थ्रू जाना हो, तो किस में ब्लड को इसमें पास होना ज़्यादा आसान होगा, ठीक। तो वही चीज़ आती है यहाँ पे, रिगर्जिटेशन का चांसेस बढ़ते जाते हैं जितने नंबर ऑफ कस्प हों उस वॉल्व के, ठीक है। और स्टेनोसिस के चांसेस उतना ही बढ़ते जाते हैं जितने डिक्रीज नंबर, यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नंबर ऑफ कस्प के, ठीक है। अच्छा, अब ये आपको बता दिया मैंने ये भी बताया रिगर्जिटेशन में हमको साउंड कैसा सुनाई देगा। रिगर्जिटेशन में हमको बताया आपको RS, रिगर्जिटेशन में हमको साउंड सुनाई देता है सॉफ्ट, ठीक है। तो जितने भी जगह रिगर्जिटेशन आएगा वहाँ पे हमको ज़्यादा फ्रीक्वेंसी चांस क्या है हमारा कि सॉफ्ट साउंड मिलेगा। जहाँ स्टेनोसिस आएगा वहाँ क्या आएगा, लाउड साउंड आने का चांस हो जाएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं S2 हर्ट साउंड पे। S2 हमारा जो हर्ट साउंड होता है वो किसकी वजह से होता है, S2 हर्ट साउंड जो होता है वो हमारा क्लोजर ऑफ ऑर्टिक वाल्व और हमारा पल्मोनरी वाल्व की वजह से होता है, सही। अच्छा, तो हमको लाउड कब सुनाई देगा और सॉफ्ट कब सुनाई देगा। सॉफ्ट कब सुनाई देगा, जब रिगर्जिटेशन के चांस बढ़ जाएंगे। रिगर्जिटेशन के चांसेस कब बढ़ेंगे हमारे, जब नंबर ऑफ कस्प हमारे बढ़े रहेंगे, ठीक है। और हमारा लाउड कब सुनाई देगा, बाइकस्पिड एरोटिक वाल्व हमारा जो, अगर एरोटिक वाल्व जो है अगर वो बाइकस्पिड हो गया हमारा, एक ही उसमें 2 ही कस्प हैं, तो यानी उसमें स्टेनोसिस होने के चांसेस ज़्यादा है, और स्टेनोसिस के चांसेस ज़्यादा तो हमारा लाउड साउंड सुनाई देगा। अच्छा, दूसरा हमको लाउड कब सुनाई देगा, जब हाइपर टेंशन हो। 2 हाइपर टेंशन हो सकते हैं, या तो सिस्टमिक हाइपर टेंशन हो या पल्मोनरी हाइपर टेंशन हो। सिंपल सी बात समझिए, ये हो गया हमारा हार्ट, ठीक है। और इसके राइट और लेफ्ट के बीच में हमारा क्या होता है, लंग, ठीक है। अब अगर ध्यान से आप देखें, ये हो गई हमारी पूरी सिस्टम की सर्कुलेशन। तो अगर सिस्टमिक हाइपर टेंशन हुआ, ठीक है, अगर सिस्टमिक हाइपर टेंशन हुआ हमारा, तो कहाँ असर पड़ेगा हमारा असर पड़ेगा एरोटिक वाल्व पे। अच्छा, लेकिन अगर हमारा पल्मोनरी आपका, यानी हमारा लंग में अगर हाइपर टेंशन हुआ, तो किस पे असर पड़ेगा हमारा, पल्मोनरी वाल्व पे, ठीक है। तो अगर हमारा सिस्टमिक हाइपर टेंशन हुआ तो लाउड A2 आएगा, अगर पल्मोनरी हाइपर टेंशन हुआ तो हमारा क्या आएगा, लाउड हमारा P2 आएगा। अच्छा, और लाउड किस में आएगा, मैंने आपको बता दिया बाइकस्पिड एरोटिक वाल्व में आएगा, क्योंकि स्टेनोसिस होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। अच्छा, अब आ जाते हैं हम लोग प्रेजेंटेशन ऑफ, तो सिंगल S2, यानी हमारा सिंगल S2 हमको नॉर्मली जो S2 सुनाई देगा, अगर ध्यान से देखा जाए तो 2 पार्ट में हमारा है, एक तो एरोटिक वाल्व के क्लोजर से और एक हमारा पल्मोनरी वाल्व के क्लोजर से। लेकिन अगर हमारा सीवियर पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन हो रहा है, ठीक है, तो हमको सबसे लाउड क्या होगा, P2 सुनाई देगा। यानी जो A2 P2 था, इसका कंबाइन हमारा क्या था, S2 था। लेकिन अगर सीवियर पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन हुआ तो उसकी जगह एक सिंगल हैवी साउंड P2 का सुनाई देगा, जिसको हम क्लिनिकली बहुत तगड़ी डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं। लेकिन एज अ थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू आपको आना चाहिए कि लाउड P2 हमको किस में सुनाई देगा, सीवियर पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन। अब आ जाते हैं हम अपने वाइड स्प्लिट पे, ठीक। तो वाइड स्प्लिट का मतलब क्या है कि हमारा 2 चीज़ें हो सकती हैं, या तो हमको अर्ली A2 सुनाई दे दे, ठीक, या हमको लेट P2 सुनाई दे दे, ठीक। तो अगर मैंने ऑलरेडी कॉन्सेप्ट बता चुका है कि अगर एक्टोपिक्स होगा तो उस साइड का वाल्व जल्दी क्लोज होगा, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल का एक्टोपिक होगा तो उस साइड का क्या होगा, हमारा एरोटिक वाल्व जो होगा वो जल्दी क्लोज हो जाएगा। तो जल्दी क्लोज होगा तो A2 जल्दी आ जाएगा। अच्छा, P2 लेट कब होगा, जब राइट ब्रांच बंडल ब्लॉक हो जाएगा, राइट साइड का ब्रांच ब्लॉक हो गया हमारा, तो हमारा बंडल ऑफिस से वो जाएगा नहीं वहाँ पे आपका एक्शन पोटेंशियल। उसकी वजह से क्या होगा, हमारा जो हमारा राइट साइड का है पल्मोनरी वाल्व है जो हमारा, वो क्या होगा, लेट क्लोज होगा। अगर लेट क्लोज होगा तो हमारा क्या होगा, लेट P2 आएगा, ठीक। सेम कंडीशन आप अप्लाई कर सकते हैं। और लेट P2 क्यों मिलेगा वेंट्रल सेप्टर डिफेक्ट में, क्योंकि लेफ्ट टू राइट सेंटिंग होती है, ठीक। अगर लेफ्ट टू राइट हमारी सेंटिंग हो रही है तो हमारा क्या हो रहा है, हमारा कि जो
ध्यान से देखिए, तो लेफ्ट राइट अगर सेंटिंग हो जा रही है तो इसमें फ्लो ज़्यादा बढ़ जा रहा है हमारा राइट साइड में, तो एरोटिक वाल्व की साइड तो फ्लो कम है, लेकिन लेफ्ट राइट सेंटिंग की वजह से क्या होगा, पल्मोनरी वाल्व पे प्रेशर ज़्यादा पड़ रहा है, तो क्या होगा, लेट क्लोज होगा, क्योंकि उसमें फ्लो तो बना रहेगा। अब आ जाते हैं रिवर्स स्प्लिट पे। नॉर्मली हमको उसको हम लोग क्या कर पाते हैं, अप्रिशिएट नहीं कर पाते हैं, लेकिन हम लोग उसको स्प्लिट हर्ट इन एक्सपायरेशन में हम लोग अप्रिशिएट कर पाएंगे, इंस्पिरेशन में हम लोग उसको अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे। ठीक है। अच्छा, अब देखिए अर्ली P2 सेम उसका उल्टा आ जाएंगे हम लोग, राइट साइड का एक्टोपी हो जाए या लेफ्ट साइड का हमारा बंडल ब्रांच हो जाए और ट्राइकस्पिड का रिगर्जिटेशन हो जाए। ठीक। अब आ जाते हैं हम लोग थर्ड हर्ट साउंड पे। तो थर्ड हर्ट साउंड हमको क्यों सुनाई देता है, तो थर्ड हर्ट साउंड हमारा जो सुनाई देता है वो रैपिड फिलिंग फेज, ठीक, यानी जो रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होती है उस कंडीशन में सुनाई देता है। तो अगर रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही है उसके लिए दो चीज़ें प्री रिक्वायर्ड है हमारे लिए। मान लीजिए रैपिड फिलिंग कब होगी, जब जो एट्रिया से ब्लड आ रहा है वेंट्रिकल में उसको कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो दिक्कत कब नहीं आएगी, कि जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व है इसमें कोई स्टेनोसिस नहीं हो। ठीक, ये तो रिक्वायरमेंट है आपकी पहली। तो सिंपल सी बात है, तो अगर S3 हर्ट साउंड सुनना है हमको जिसमें हमको रैपिड फिलिंग चाहिए, ठीक है, वेंट्रिकल की, तो उस कंडीशन में हमको ये दोनों जो वॉल्व है ना उसमें स्टेनोसिस तो नहीं होनी चाहिए। रैपिड फिलिंग करनी है तो अगर ऑलरेडी स्टेनोस्ड वॉल्व होगा तो रैपिड फिलिंग तो हो ही नहीं पाएगी। तो सिंपल सी बात है, तो हमको रटने की ज़रूरत ही नहीं है। S3 हर्ट साउंड हमको किस में नहीं मिलेगा, ये तो सिंपल सी बात है, किस में नहीं मिलेगा, मिट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, इसमें आपका जो रैपिड फिलिंग तो हो ही नहीं पाएगी, तो इसमें मिलने की कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि जो हमारा प्राइमरी रिक्वायरमेंट है वो कि हमारा नॉन स्टेनोस्ड AB वॉल्व होना ही चाहिए। अच्छा, तो S3 जो साउंड है वो फिजियोलॉजिकल हो सकता है, जबकि S4 साउंड अभी आपको बताऊंगा मैं, वो फिजियोलॉजिकल नहीं हो सकता। तो S3 साउंड फिजियोलॉजिकल हो सकता है यंग पीपल, एथलीट में, हाइपरकाइनेटिक स्टेट में। ठीक है। और जो पैथोलॉजिकल होता है वो लेफ्ट वेंट्रिकुलर या राइट वेंट्रिकुलर फेलियर में होता है। ठीक है। उसके बाद आपको थोड़ा मोड़ा याद करना पड़ेगा MR और AS में, एरोटिक स्टेनोसिस में। ठीक है। वो हमको आपको क्या होगा कि हमारा S3 हर्ट साउंड सुनाई देगा। अच्छा, दूसरी तब बात आती है, अगर हमारा फिजियोलॉजिकल भी है पैथोलॉजिकल भी है तो कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो फिजियोलॉजिकल जो S3 साउंड होती है ना वो डिसअपियर हो जाती है। आप पेशेंट को अगर आप राइट पोजीशन में ऑस्कल्टेट करेंगे तो जो हमारी फिजियोलॉजिकल साउंड होती है S3 साउंड वो डिसअपियर हो जाती है। ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं कि हमारा जो MS TS में हमारा S3 हर्ट साउंड तो आता नहीं है, तो हमारा केवल MR AS इन दोनों केस में हमारा, ये आपको याद रखना पड़ेगा, MR और AS के केस में आपके हमारे S3 हर्ट साउंड होते हैं। यहाँ पे AS है, ध्यान दीजिए, स्टेनोसिस कहाँ पे है, यहाँ पे स्टेनोसिस एरोटिक वॉल्व में है। अगर एरोटिक वॉल्व में स्टेनोसिस है उससे हमारी रैपिड फीलिंग आपके वेंट्रिकल को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, तो उस कंडीशन में तो आ सकता है S3 साउंड। तो उसके बाद हम लोग सबसे तगड़ी चीज़ ये है कि अगर आपको S3 साउंड सुनाई दे रहा है, ठीक है, तो आपको अगर एग्जामिनर बोल रहा है कि आपको S3 हर्ट साउंड सुनाई दिया तो आप बोलेंगे हाँ, तो कहेगा डेमोन्स्ट्रेट कीजिए। तो ये ध्यान रखना है, S3 साउंड अगर आप सुन रहे हैं तो उसको पेशेंट को लेफ्ट लैटरल पोजीशन में करिए ताकि आपको प्रोमिनेंट S3 हर्ट साउंड सुनाई दे। और एग्जामिनर को अगर आपको नहीं भी सुनाई दे रहा है और एग्जामिनर कह रहा है S3 हर्ट साउंड कैसे हम लोग एग्जामिन करेंगे, तो पेशेंट को आप लेफ्ट लैटरल पोजीशन में ले जाइए, ठीक, और एडापेक्स पे आप सुनिए। ठीक है। तो एग्जामिनर को इतना आइडिया लगेगा कि हाँ इनको आता है कम से कम, वो अलग बात है कि वो सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है आपको। ठीक। अब आ जाते हैं हम लोग S4 हर्ट साउंड पे, और S4 हर्ट साउंड हमारा किसकी वजह से आता है, एट्रियल सिस्टोल। देखिए मैं इस चीज़ पे एम्फेसाइज करूँगा, एट्रियल सिस्टोल में हमारा जो है हमारा S4 हर्ट साउंड सुनाई दे रहा है। अच्छा, अगर एट्रियल सिस्टोल पे हमारा S4 हर्ट साउंड सुनाई दे रहा है तो इसको AS का शॉर्ट फॉर्म बना दीजिए, ठीक, A और यहाँ से S। तो S4 हर्ट साउंड हमारा जिस कंडीशन में वैल्वुलर पैथोलॉजी में सुनाई देता है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो याद रख लीजिए। AS में हमारा सुनाई देता है S4 हर्ट साउंड। JBP में कौन सा वेव फॉर्म बनाता है, A वेव बनाता है, तो उससे कोरिलेट करता है। अच्छा, अगर हमको एट्रियल का सिस्टोल का साउंड सुनना है उसके लिए, तो भाई जैसे इसमें प्राइमरी रिक्वायरमेंट थी कि हमारा रैपिड फीलिंग हो वेंट्रिकल का, उसके लिए रिक्वायर्ड था कि हमारा जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व है वो क्लोज ना हो, स्टेनोस्ड ना हो। ठीक, वैसे इसमें प्री रिक्वायर्ड क्या है हमारी कि एट्रिया एटलीस्ट हमारी हेल्दी हो, हमारी जो एट्रिया हो वो क्या हो, हेल्दी हो एटलीस्ट, ताकि हमको S4 हर्ट साउंड सुनाई दे। तो पैथोलॉजी क्या हो सकती है, नॉन डायलेटेड हाइपरट्रोफिक नॉन कंप्लायंट वेंट्रिकल।
तभी तो किसी चीज़ के अगेंस्ट हमारा जब एट्रिया प्रेस कॉन्ट्रैक्ट करेगा तभी तो हमको हॉट साउंड सुनाई देगा, टर्बुलेंट फ्लो होगा, ठीक। तो उस कंडीशन में हमारा क्या होना चाहिए, नॉन डायलेटेड हो, हाइपरट्रॉपिक हो, नॉन कंप्लायंट, ये इंपॉर्टेंट है, नॉन कंप्लायंट वेंट्रिकल हो। तो उस कंडीशन में हमारा क्या होता है, S4 हर्ट साउंड सुनाई देता है। और S4 हर्ट साउंड पैथोलॉजिकल है। हम लोगों को MBBS ग्रेजुएट लेवल पे जो हम पता होना चाहिए वो AS में पता होना चाहिए कि AS में हमको S4 सुनाई देता है। ओके, अब आ जाते हैं हम लोग उसके साउंड पे।